कैमरे में कैद हुई कुछ ऐसी घटनाएं जो रिकॉर्ड नहीं होती तो शायद आप यकीन नहीं कर पाते। रास्ते में जा रही इस जेसीबी के टायर एकदम से खुल जाते हैं और जेसीबी के टायर रास्ते में इधर उधर फैल जाते हैं। अब ये दो शख्स इस लोहे से बनी रिंग में कैसे परफेक्ट टाइमिंग की वजह से निकल जाते हैं। अब इस शख्स को देखिए, ये बॉल पर रखी बोतल को अपने एक पैर पर कैसे बैलेंस कर लेता है। अब इस शख्स को देख लीजिए, ये अपने एक हाथ के वार से बहुत सारी टाइल्स को कैसे तोड़ देता है। रास्ते में जा रही बारात में लोग उड़ा रहे थे नोट और उड़ते हुए नोटों को पकड़ने का टेक्निक कोई इनसे सीख लीजिए। ऐसे वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।